السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. محترم حضرات، یہ سیرۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دسویں قسط ہے، اور میں نے آپ کو پچھلی مرتبہ جہاں پہ چھوڑا تھا وہاں سے شروع کرتے ہیں بات کو، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سال کی خاموشی کے بعد جب اللہ کا حکم آ گیا کہ اب آپ دعوت کو علی الاعلان کر دیں، تو آپ نے پہلے 2 مرتبہ اپنے گھر والوں کو بلایا، اور 3ری مرتبہ آپ نے پورے مکہ والوں کو بلایا، اور پھر اس کے بعد آپ نے ایک دن حرم میں دعوت کا اعلان کیا. جب حرم میں دعوت کا اعلان کیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر لوگ جو ہے وہ دشمنی میں ٹوٹ پڑے. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے، اور حارث بن ابی ام حالہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کو بچانے کے لیے آئے وہ شہید ہو گئے. یہاں تک بات ہوئی ہے. اب یقینی بات ہے، سب سے پہلے آپ مکے کے ایک لوکیشن کو سمجھ لیں، کیونکہ دماغ میں بات آتی ہے کہ وہ قوم جو چھوٹی چھوٹی بات پہ لوگوں کو قتل کر دیتی تھی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برداشت کیسے کر رہی ہے. مکے کی جو پوری آبادی، غور سے سنیے گا اس بات کو، مکے کی جو پوری آبادی ہے وہ حقیقت میں ایک گروہ تو ایسا ہے جو اوریجنل مکن ہے، مکے کے لوگ ہیں، اوریجنل ہیں، یعنی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے جو چلا آ رہا تھا وہ ایک اصل گروپ تھا. اسی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان، قریش، پھر قریش کے جو چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے، خاص کر بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب، یہ سارا ایک پورا گویا گروپ تھا. دوسرا گروپ وہ تھا جو بعض جگہوں سے ہجرت کر کے آ کر مکے میں رہنے لگے تھے. جو بھی مکے میں باہر سے آتا تھا وہ کسی نہ کسی مکہ کے اوریجنل آدمی کے اسپانسرشپ میں ہوتا تھا. اسپانسرشپ کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ تمہارے اوپر اگر کسی نے ہاتھ اٹھایا تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور وہ یہ کرتے تھے کہ اگر ان کا جو کفیل ہے، اگر اس کفیل کے اوپر کوئی مصیبت آتی تھی تو یہ بھی اس کا سپورٹ کرتے تھے. یہ دوسرا گروہ تھا. تیسرا گروہ وہ تھا جو غلام تھے، کہیں سے پکڑ کے آ گئے یا کڈنیپ ہو گیا یا قبیلے نے لوٹ لیا، کسی طریقے سے غلام بن گئے اور وہ مکے میں کسی نے کسی کے انڈر میں گویا کہ غلام تھے. یہ گویا کہ 3 طبقے بیسک طور پر موجود تھے. اس میں جو اصل طبقہ تھا وہ مکہ والوں کا تھا. مکے والوں میں چونکہ قبائلی نظام تھا، لہذا کوئی قبیلے والا دوسرے قبیلے پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا تھا، کیونکہ اگر ایک آدمی پر بھی آپ ہاتھ ڈالیں تو پورے قبیلے سے لڑائی کی بات سمجھ لی جاتی تھی. کبھی کبھی ہمارے یہاں بھی اس قسم کا مظاہرہ ہوتا ہے کہ مطلب ایک محلے والے دوسرے محلے والے سے لڑائی ہو جاتی ہے، تو پورے محلے والے یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہمارے محلے والے کی غلطی ہے یا نہیں، وہ اپنے محلے کا سپورٹ کریں گے. یہ ایک گویا کی کیا ہے، تعصب ہے. کبھی کبھی یہ تعصب بڑا اچھا ہوتا ہے، کبھی کبھی یہ تعصب بڑا خطرناک ہوتا ہے. بہرحال اس پر ہم بحث نہیں کرنا چاہ رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ جس قبائلی نظام میں رہ رہے تھے وہاں بنو ہاشم کا کنٹرول تھا. بنو ہاشم پر ہاتھ ڈالنا کسی بھی قبیلے والے کے لیے آسان نہیں تھا. گھر کے بنو ہاشم کے لوگ بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے. ایک مرتبہ بنو ہاشم نے یہ بات کہہ دی تھی لوگوں سے کہ دیکھو جو یہ بندہ ہمارا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کچھ بھی کریں لیکن ہیں ہمارے قبیلے کے آدمی، ہم مسلمان ہوں یا نہیں ہوں. جیسے ابو طالب ہیں، پوری جان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے، مسلمان نہیں ہوئے، لیکن یہ برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی ہمارے بھتیجے کو برا بھلا کہے یا ہمارے بھتیجے کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھا دے. یہ بات ممکن میں سے نہیں تھی.
किसी का मोबाइल आ रहा है। तो इसलिए जो है ये तीन ग्रुप होने के बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हाथ डालने की हिम्मत नहीं कर सकता था, ये बुनियादी वजह थी। अब ये हुआ कि लेकिन ये मुसीबत तो सबके लिए है, लिहाजा अब क्या किया जाए इसमें। तो एक नेचुरल तरतीब है मुखालफत की, फितरी तरतीब है कि जब हम किसी से कि देखते हैं कि हमारे खिलाफ है या हम उसके खिलाफ जाना चाहते हैं तो एक एक अपने अपनी तरतीब के लिहाज से हम उसकी मुखालफत करते हैं। बिजनेस में कोई हमारा जो है वो कंपटीटर है तो हम उसके उस लिहाज से उसमें जो है करते हैं, कोई अगर जो है वो दूसरी लाइन से हमारा कंपटीटर है तो उस लिहाज से करते हैं। बहरहाल अलग अलग उसकी तरकीबें हैं। तो जब ये किसी तहरीक की मुखालफत होती है तो उसकी भी एक तरतीब है। तो इन लोगों ने, कुरैश ने अपने अपने ढंग से, कुरैश के बाहर वालों ने भी अपने अपने ढंग से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलग अलग टाइटल देना शुरू कर दिया। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी वो कहते थे कि साहब ये मुर्तद हो गए हैं। अच्छा, मुर्तद एक ऐसा लफ्ज है, आज भी हम मुर्तद का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। मुर्तद के असल माने होते हैं कि आप अपने ओरिजिनल मजहब से हट करके किसी दूसरे मजहब में क्या हो जाए, चले जाए, उसका नाम क्या है, मुर्तद है। तो इनका यह था कि हमारा जो कुरैश का मजहब है उससे ये हट गए, लिहाजा ये मुर्तद हो गए। कुछ लोग, अच्छा चूंकि एक कोई भी जो टाइटल दिया जाता तो बकिया लोग उससे इत्तेफाक नहीं करते, वो दूसरा टाइटल बोलते। कुछ लोग कहते कि नहीं साहब ये साबी हो गया है। साबी उस जमाने में एक गाली थी, वो भी गोया कि मजहब से हटने का नाम एक साबी था। कुछ लोग कहते नहीं साहब इब्ने अभी कब्शा आई है। इब्ने अभी कब्शा एक शख्स था कुरैश में जो बुतों की मुखालफत करके सितारों की परस्तिश की बात करता था। तो उन्होंने कहा कि ये भी एक नए मजहब की बात करते हैं, लिहाजा ये उसी की पार्टी के आदमी है। कुछ लोगों ने कहा देखो ये सब बात कुछ नहीं है, असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनको अपनी राय थी कि ये बंदा जो है ना खुदा ना खौता दिमाग से फिर गया है। जब ये जुमला बोलते तो दूसरे लोग बोलते यार देखो किसी आदमी को अगर तुम पागल कहते हो तो कम से कम इस बात को देखो, पागल इतनी अच्छी बातें नहीं कर सकता, पागल की बातों में पागलपन होना चाहिए, लेकिन इनकी बात कितनी संजीदा है, तो ये कैसे पागल इनको कहा जाए। तो फिर कहते अच्छा आप पागल नहीं कहते हो तो ये कहो कि ये जादूगर। तो वो लोग कहते हैं कि हमने बड़े बड़े जादूगर देखे, ये जादू कैसा अजीब जादू है कि बाप ईमान ले आता है बेटा नहीं लाता है, बीवी ले आती है शौहर नहीं लाती, एक एक घर में जो है दो दो पार्टी बनी है, ये कैसा जादूगर है, ऐसे जादूगर तो हमने देखे नहीं। तो लोग, कुछ लोग कहते नहीं ये जादूगर नहीं है, जादूगर की बातों में और इनकी बातों में जमीन आसमान का फर्क है। कहते नहीं साहब ये काहिन है, काहिन जिसको आप ज्योतिषी कहते हैं आज की जबान में या तांत्रिक कहते हैं, ये ज्योतिषी है। तो वो कहते हैं फिर आपस में उनकी गुफ्तगू होती, ज्योतिषी भी ऐसी बातें नहीं करता है, इनकी बातों में तो बड़ी संजीदगी है, ये कहते हैं शराब नहीं पियो, ये कहते हैं जिना नहीं करो, ये सब बातें ज्योतिषी कहां बताता, वो तो ज्यादा ज्यादा मुस्तकबिल की गुफ्तगू करता है, एकदम ऐसा हो जाएगा फला ऐसा, ऐसी ये कोई बात करते ही नहीं है। लिहाजा इनके बारे में ज्योतिषी कहना जो है ना ये भी अच्छा नहीं है। कुरान मजीद अल्लाह सब सुन रहा है, एक एक टाइटल इनके दिए जा रहे सब परवरदिगार आलम सुन रहा है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, जो बोल रहे हैं खामोश। जो आपने देखा है कभी कभी मोटरसाइकिल आप भगाते हैं तो कुत्ते पीछे भागते रहते हैं, आप रुककर कुत्तों को कुछ नहीं बोलते, वो भागते थोड़ी देर बाद जाकर खामोश हो जाते हो। उसका हल ये नहीं कि आप रुककर कुत्ते से जो है वो उलझ जाए, उसका हल ये कि आप चलते जाइए, वो थक करके उनका एक एरिया, उसके बाद वो पलट जाएंगे, उसके आगे वो नहीं जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही पॉलिसी अख्तियार कर ली कि आप अपना काम किए जा रहे हैं, ये जिनका जो दिल चाह रहा है वो अलग अलग टाइटल बोल रहे हैं। कभी कभी कुरान मजीद असल में होता है ऐसा, सामने वाला बंदा है ना, इंसान है, पे इतना लोग जब मुखालफत करेंगे तो उसके भी तो दिल टूटने के चांसेस हैं। वो जब जैसे ही अल्लाह महसूस करता है कि हमारे नबी के ऊपर कुछ फितरी दबाव आ रहा है, फौरन क्या करता ऊपर से सपोर्ट भेज देता। जैसे उन्होंने जब कहा
कि पागल है, तो कुरान मजीद कहता है कि ये पागल नहीं है। अल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि आप तो अल्लाह के रसूल हैं। कभी कभी अल्लाह ताला ने कहा वमा हुवा बिकौली शायर, ये जो हाँ ये भी कहते थे कि ये शायर है, तो बड़े बड़े शोरा बुलाए जाते हैं, दोनों को मुकाबला किया जाता, कुरान रखा जाता, शायरी रखी जाती। तो वो ये परेशान होते कि ये तो ना पोएट्री है ना ये प्रोज है। हम लोगों के जो भी अरबी लिटरेचर है या तो पोएट्री होती या प्रोज होती, ये देखने में लगती पोएट्री है पोएट्री नहीं है, और जैसा प्रोज होता है वैसा प्रोज नहीं है। समझ रहे, नज्म और नस्र जिसको उर्दू में कहते हैं कि ये पोएट्री और प्रोज भी नहीं है। अच्छा रहे शायर की बात, तो शायर जो है वो बेतुकी बातें करते हैं, ख्याली बातें, ये तो बातें सारी प्रैक्टिकली करते हैं, ये शायर का कलाम नहीं हो सकता। तो कुरान मजीद बीच बीच में क्या करता है, इनको डिस्टर्ब करता रहता, और जिब्रील अलैहिस्सलाम जब जैसे ही नाजिल होते ना, तो उनको चाहे इस बात का एहसास हो या नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तौर पर अंदर से खूब मुतमईन हो जाते कि इनको बकने दो। तो वो जो इनको बकने दे की पॉलिसी थी कि वैजा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा, कि जब जाहिल लोग आपसे बात करें तो सलाम अलैकुम कहकर गुजर जाइए। तो अल्लाह ताला जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस किस्म की आयतें नाजिल करता तो आपके उस अमल में क्या होती, बड़ी कुव्वत आ जाती। ये इनका पहला गोया की मामला था उस तीन साल, गोया कि हम जब चले 40 साल के बाद नबूवत का ऐलान हुआ, 3 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, 43 ईयर्स हो गए। एक साल जब 44वां लगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कर दिया। अब ये 44 साल से लेकर के 53 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर क्या गुजरी हम उसको बयान कर रहे हैं। तो ये एक पहला ग्रोह इस तरीके से कर करके थक गया। उसके बाद इन लोगों ने कहना शुरू किया कि अगर ये मान लिया जाए कि ये बहुत अच्छा लिटरेचर है, बहुत अच्छा अदब है, शायरी भी नहीं है, तो ऐसा करें कि कुछ शोरा को हायर किया जाए, किराए पर लाया जाए, जो बड़े टॉप क्लास के हों, और उनसे कहा जाए कि इनके जवाब में आप भी कुछ कहिए। तो ऐसे 2-3 बड़े बड़े शोरा को पकड़ा गया, और पकड़कर उनको जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर और कुरान मजीद के खिलाफ, नबी की जात पर तो अगर कुछ कहना चाहते तो हिम्मत हो जाती थी, जब कुरान के खिलाफ कोई चीज कहे कुरान की तरह, जब वो खुद दोनों को रख करके तौले तो वो शायर खुद महसूस कर लेता था कि ये उसका वजन नहीं हो रहा है, ये जमीन आसमान का फर्क हो रहा है हमारी गुफ्तगू में, और ये जो अल्लाह बोला है बकौल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हमारे और इसकी बात में कोई मुकाबला नहीं है। तो एक नजर बिर हारिस करके था, ये बड़ा शरीर आदमी था, इसने लोगों से कहा कि देखो तुम सब करके थक गए हो, अब मैं इनका मुकाबला करूंगा, मैं जाता हूं ईरान और क्या कहते हैं फारस और यमन, ये सब इलाकों में, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पुराने पुराने नबियों के वाकयात बयान कर रहे हैं और उनके बारे में इबरतें बयान कर रहे हैं, हम ऐसी कुछ कहानियां सीख कर आ जाते हैं, और फिर आ करके जहां जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मीटिंग करेंगे हम भी मीटिंग शुरू करेंगे। तो ये क्या किया कि वहां से कुछ वाकयात सुन सुना करके आ गया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं पेश करते या ये अपने लोगों को बुला करके कहता कि भाई आप वहां जाने के बजाय हमारे पास आए, हम उनसे अच्छी कहानियां बयान करते, एक साथ में औरत भी रख लिया, वो उसको कभी नाच कराता, कभी उससे गजल कहलाता, कभी उससे गाना सुनवाता, फिर लोगों से कहता कि देखो इसमें कितनी तुमको कितना अच्छा लग रहा अंदर से। लेकिन कुछ दिन के बाद क्या हो गया ना, कुरान कुरान है, अब नाचने वाली के गाने और कुरान मजीद का कोई हकीकत में मुआवजना ही नहीं है। ये थोड़े दिन के बाद नजर बिन हारिस भी क्या हो गया, अपने आप ये समझ गया कि नहीं साहब ये जो कुछ भी हम कर रहे हैं ना इससे कुछ फायदा नहीं होता। कुरान मजीद ने उनका भी मजाक उड़ाया, कुरान मजीद ने कहा मैं यश्तरी लाहवल हदीस, ये उसी की तरह इशारा है कि वो लोग जो खरीदते हैं सामान खेलो कूद का बोलना वाला। बाल लोगों ने उस वक्त, आज तो खैर ये बड़ी आम तफसीर हो गई, इसे टीवी वगैरह मुराद दिया जाता है कि वो चीजें नाच डांस गाने की वो चीजें जो बोलती हैं, तो उस वक्त ये औरत को लेकर के आया था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में खड़ा करके करता था। बहरहाल ये इनकी दूसरी मुहिम थी, ये भी नाकाम हो गई। तीसरी मुहिम ये हुई कि देखो सारा मामला है कुरान करीम का, अगर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हटा दिया जाए
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से हम इतना इख्तलाफ नहीं है, जो रोज कहते हैं अल्लाह ने ये कहा अल्लाह ने ये कहा, हमें सारा मामला इससे हमारी मुखालफत है। इसीलिए जिसे कुरान मजीद ने भी कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप घबराते क्यों, ये मुखालफत तो मुझे तो झूठा कहते हैं, आपको तो झूठा कहते नहीं है, आप क्यों इतना घबरा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौसला हिम्मत देने के लिए कुरान मजीद ने एक जगह कहा कि अल्लाह के रसूल आप घबराइए नहीं, ये तुमको नहीं झूठलाते हैं, ये किसको झूठलाते हैं, हमको झूठलाते हैं, हमको नाराज होने चाहिए, आप परेशान क्यों होते हैं, आप नहीं परेशान हो। यानी गोया कि अल्लाह के नजदीक नबी की वो इज्जत है कि नबी के झूठलाने को उसने बर्दाश्त नहीं किया, उसको अपनी तरफ मंसूब कर लिया कि ये हमको झूठला रहे हैं, आप लिहाजा घबराए नहीं। तो इन लोगों ने एक मुहिम चलाई कि कुरान मजीद सुनना नहीं चाहिए, ये बताओ अपने लोगों को, क्योंकि जो सुनता है वही पलट जाता है, लिहाजा कोशिश करो कि अपने लोग कहीं भी कुरान मजीद सुनना नहीं चाहिए। तो अब इसको कैसे कंट्रोल किया जाए, क्योंकि आपको 3 साल तक मामला तो धीरे धीरे चल रहा था, 4थे साल में तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्के महरम में जाकर के तलावत कभी कभी करते थे, रातों में तहज्जुद में उठ करके अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने आंगन में खड़े होकर नमाज पढ़ते थे, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब बाद में ईमान लाए तो वो कुरान पढ़ते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तिलावत करते थे। तो इन लोगों को सबसे ज्यादा खतरा महसूस हुआ, तो कुरान मजीद ने खुद इनके बारे में कहा, कहते हैं ला तस्मु लिहाज़ल कुरान, कुरान नहीं सुनो, क्योंकि कुरान जो सुनता है वो कुरान वाला हो जाता, लिहाजा ये तहरीक चलाओ कि कुरान मजीद सुनना ही नहीं है। तो अब वो लोग क्या करते, कुछ लोग तो इनके घरों से जब गुजरते तो कानों में उंगलियां डाल करके गुजर जाते कि कभी जो है इनकी आवाज हमारे कान में टकरा जाए। फिर एक मरतबा इनके 2-3 आदमियों ने, ये बात की बात है, 2-3 आदमियों ने कहा कि यार ये कितनी बड़ी बेवकूफी की बात है कि हम लोग अपने आप को बड़े स्मार्ट बनते हैं, अगर वो गलत होगा तो हमारी समझ में नहीं आएगा, कि ये क्या बात है कि हम सुने ही नहीं, अपने तौर पर खुद ही सवाल कर रहे हैं कि ये तो हमारी होशियारी, ये तो हमारी बेवकूफी की दलील, हम छोटे बच्चों को जैसे समझाते हैं बेटा ये काम नहीं करो, जब बच्चा बड़ा हो गया सारी बातें समझता है तो वो खुद उस बात को समझता है, भाई ट्रेन आ रही है प्लेटफॉर्म पे आप खड़े, छोटा बच्चा है आप किनारे जाने देते हो क्योंकि उसे हम आपको मालूम है कि इसको खतरा नहीं, लेकिन जब वो जवान हो जाता है तब आप उसका हाथ नहीं पकड़ते, वो खुद जानता है कि जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। तो इन लोगों ने जो है आपस में 3 आदमी ऐसे थे, हालांकि आपस में गुफ्तगु नहीं की, अपने तौर पर ये बात किए कि यार ये कान बंद करके कब तक गाड़ी चलेगी, सुनना ये कहते क्या है। तो एक रात में इत्तेफाक ऐसा हुआ कि 3 आदमी ने बैक वक्त प्लान बनाया, तीनों को नहीं मालूम कि हमने प्लान बनाया, एक एक आदमी ने, वो अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद पढ़ रहे थे, तो घर के एक कोने की तरफ तो एक साहब खड़े थे, एक कोने की तरफ एक साहब खड़े थे, क्योंकि उनको यह भी खतरा था कि हमारे लोगों को नहीं मालूम होना चाहिए कि हम लोगों को तो ये मुहिम चला रहे कि कुरान नहीं सुनो और खुद जाकर चुपके चुपके सुन रहे, ये मालूम है, ये रात भी नहीं फाश होना चाहिए। अच्छा अब वो एक कोने से बंदा सुना, दूसरे कोना से, एक घर के करीब आकर के सुन रहा था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ चुके ना, तो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि ये बंदा जो था जो बीच वाला खड़ा था, ये एक तरफ तो जाना उसको किसी ने किसी कोने की तरफ, उस कोने की तरफ गया तो वहां से वो हजरत टकरा गए। अच्छा ये साहब भी इत्तेफाक से उधर ही से गए, तीनों टकरा गए। बोले यहां रात में क्या कर रहे हो, वो हर आदमी एक दूसरे को शक की निगाह से देख रहा है तुम रात में। अच्छा चूंकि तीनों चोर हैं, चोर तीनों हैं, अब उनको यह समझ में नहीं आ रहा जवाब किया जाए, तो उसने कहा देखो भाई सही बात बता दे। उसने कहा भाई हम तो ये सुनने आए थे कि देखें ये पढ़ते क्या है। जब एक ने कबूला ना, तो दूसरा बोला कि अब कबूल करने में तो कोई हरज नहीं। दूसरे ने भी कहा भाई हम भी यही सुनने आए थे। तीसरे ने भी कहा कि हम भी यही सुनने आए थे कि ये पढ़ क्या रहे हैं। तो पता क्या चला कि ये मुहिम भी इनकी क्या हो गई कि कुरान मजीद नहीं सुनो, ये भी क्या हो गई, नाकाम हो गई। अब नाकाम होने के बाद इन्होंने 4थी प्लानिंग की। अब देखिए सब तरतीब से मामला है, ये सब बाकायदा मीटिंग होती थी इनकी, मीटिंगों में तय होता था क्या क्या जो है वो स्टेप्स उठाए जाएंगे इस्लाम के खिलाफ। 4थी जो इनकी जो तरतीब आई वो ये था कि अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि इल्मी बात करने लगे हैं, बातें जो है वो इल्म से ताल्लुक रखती हैं, बातें जो है वो पुराने जो है नबियों से मुताल्लिक है, बातें कुरान मजीद में कयामत के मुताल्लिक है, तो ऐसे कुछ सवालात किए जाएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये परेशान हो जाएं और परेशान होकर के उसका जवाब नहीं दे सके। तो कभी कभी तो कहते थे कि अच्छा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताओ कि
कि अल्लाह ताला ने तुम्हारा ही सिलेक्शन क्यों किया, आखिर क्या वजह है। इतने लोग मक्के में बड़े काबिल काबिल लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, तुम्हारे पास पैसा भी नहीं है, तुम्हारी हैसियत भी कुछ नहीं है हम लोगों के आगे, आखिर अल्लाह ताला ने तुम्हारा सिलेक्शन क्यों किया। अल्लाह ने उसका जवाब दिया, अल्लाह ने कहा कि मैं जब कोई काम करता हूं तो मैं तुम्हारे मशवरे का मोहताज नहीं होता हूं, कि मैं तुमसे मशवरा करूं कि किसका सिलेक्शन करना है, ये मैं जानता हूं कि किसका सिलेक्शन करना है। अच्छा, उसके बाद ये कहते हैं कि अच्छा ये बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो तुम्हारा फरिश्ता आता है हमको क्यों नहीं दिखला देते, हमको दिखला दो, हम भी मान लें इस बात को कि हां साहब इनके साथ कोई फरिश्ता आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा देखो वो फरिश्ते का आना और उसका बुलाना हमारे बस का नहीं है, ये ऊपर वाला जब भेजता है तब आता है, ऊपर वाला नहीं भेजता नहीं आता, वो हमको नजर आता है तुमको नजर नहीं आता, इसकी भी हमारे पास कोई हल नहीं है। अल्लाह ताला ये भी बताना चाह रहा था कि हम जरूरी नहीं कि तुम्हारी हर बात को मान ही ले, क्योंकि ईमान का तकाजा फिर क्या रह जाएगा, ईमान तो नाम ही है गैब की बातों पर ईमान लाने का। भाई हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान आते हुए देखा नहीं देखा, आप जो मुसलमान हैं और आपके जो इस्लाम की हैसियत है अल्लाह के दरबार में उसकी बुनियादी वजह ईमान बिल गैब है। आप अल्लाह के रसूल ने एक मरतबा हदीस में फरमाया ना, अल्लाह के रसूल ने पूछा सहाबा से कि बताओ कि किसका ईमान बड़ा ताज्जुब वाला है, सरप्राइजिंग वाला ईमान किसका है, किसके ईमान पर आपको ताज्जुब है। तो सहाबा ने कहा कि फरिश्तों का ईमान, उनका फरिश्तों का ईमान में क्या ताज्जुब की बात है, फरिश्ते रोज देख रहे हैं, आसमान देख रहे हैं, अल्लाह का कारखाना देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, वो अगर ईमान अल्लाह पर नहीं लाएंगे तो कौन लाएंगे। कहा नबियों का ईमान, कहा नबियों का ईमान पे भी कोई ताज्जुब की बात नहीं है, रोज जिब्रील आ रहे हैं, मैं देख रहा हूं जिब्रील को, वहां से अल्लाह का कलाम सुना रहे हैं, बाद नबी अल्लाह से डायरेक्ट बात कर रहे हैं, जन्नत देखकर आ गए, दोजख का मुशाहिदा करके आ गए, हम ईमान नहीं लाएंगे तो कौन लाएगा। तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल हम लोग हैं सहाबा लोग, तो उन्होंने फरमाया तुम्हारे ईमान पे भी कोई ताज्जुब की बात नहीं, मैं रोज आना तुमको नई नई खबरें बताता हूं जिब्रील की लाई हुई। तीसरे सवाल के बाद सहाबा जो है वो खामोश हो गए, उन्होंने कहा मुझे नहीं मालूम। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उसके ईमान पर ताज्जुब है जो मुझे अपनी आंखों से नहीं देखेगा और वो वैसे ही यकीन करेगा जैसे तुम यकीन करते हो, हमको उसके ईमान पर ताज्जुब है, वो हम लोग हैं। वो आपको जो कीमत मिलेगी जन्नत तो उसकी बुनियाद ईमान बिल गैब है, बुनियाद जो है वो ईमान, इसलिए कभी भी ईमान बिल गैब नहीं डगमगाना चाहिए। ईमान बिल गैब में नहीं मालूम नहीं जन्नत है कि नहीं है, दोजख है कि नहीं है, नहीं इसमें नहीं डगमगाना, क्योंकि वही तो आपके असल वही क्रेडिट होना है, उसी को कैश होना है कयामत में। तो इन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर इन चीजों को अल्लाह मान लेता तो ईमान बिल गैब नाम की कोई चीज नहीं रहती। कभी कभी इनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी सवाल करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दो दो चार चार पांच पांच दस दस आयतें क्यों नाजिल होती हैं, एक साथ पूरी किताब लेकर के आ जाओ हमको दे दो हम मान लें। उसकी बड़ी मसलहतें कुरान ने बयान की अपने अलग अलग, आज भी उसकी बहुत सी मसलहतें, पूरी पूरी किताब लिखी गई है कि कुरान मजीद एक साथ नाजिल क्यों नहीं हुआ। एक दो बातें आपको बता देता हूं, कुरान मजीद असल में तकरीरी अंदाज है, किताबी अंदाज नहीं है, पहले इसको समझ लें। कुरान करीम जो किताब है, किताब का अंदाज क्या होता है, एक टॉपिक लिया जाता है, फिर उस टॉपिक के अंदर में जितनी चीजें आती हैं फिर तफसील से, फिर दूसरा टॉपिक, फिर तीसरा टॉपिक, ऐसे करके पूरी किताब लिखी जाती है। कुरान मजीद ऐसी किताब नहीं है, कुरान मजीद क्या है, तकरीरी अंदाज। तकरीर में क्या होता है, हम जैसे बातें कर रहे हैं, अचानक एक आदमी बोलने लगे, अब मैंने जैसे कहा कि भाई देखो मोबाइल बज रहा है, है? अब आप सोचे कि मौलाना कोई बाद में तकरीर सुने, कह यार मौलाना बीच में सीरत में बोलते बोलते ये मोबाइल बज रहा का जुमला क्यों बोल दिया। अब वो तो सुनेगा तो यही सोचेगा ना कि बीच में जुमला कैसा, ये तकरीरी अंदाज है कि जिसकी जरूरत होगी वो बात कर दी जाएगी। अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहे हैं, साहब आ गए मस्जिद में, आकर के वो गर्दन फाड़ने लगे, आपने उसी वक्त टोका के ये क्या कर रहे हो भाई, टॉपिक दूसरा चल रहा था। तो कुरान मजीद जरूरत के मुताबिक थोड़ा थोड़ा नाजिल होता रहा। अच्छा, दूसरी वजह बुनियादी क्या है कि कुरान मजीद ऑर्डिनेंस की किताब है, अहकाम की किताब है। अभी लोग मुसलमान हो रहे हैं,
अगर उनको मुसलमान होते ही निकाह, तलाक, वरासत, रोजा, नमाज, हज, जकात के मसाइल बयान करना शुरू कर देता तो पहली बात तो अभी तो मुसलमान ही नहीं हुए, उनके लिए सारी चीजों को करना क्या होता, मसला खड़ा हो जाता। अच्छा, फिर जितने अहकामात भी अल्लाह ने नाजिल किए हैं, कभी इस पर गुफ्तगू करेंगे हम आपसे, कि हर अहकाम में स्टेप्स हैं। पहले दिन जैसे आज आप नमाज पढ़ रहे हैं, चार रकात इशा की पढ़ रहे हैं, फिर उसका एक सिस्टम है, उस लिहाज से पढ़ रहे हैं। ये पहले दिन से ऐसी नमाज नहीं है, पहले दिन दो रकात शुरू हुई, उसके पढ़ने का कुछ तरीका अलग रहा, उसके बाद में आखिर में जाकर के फाइनलाइज होकर के आपको और हमको नमाज बता दी गई। ऐसे ही सारे अहकाम का है तकरीबन, कि हर अहकाम अपने इब्तदाई दौर से गुजर करके फाइनल आया, तो इस वजह से भी कुरान मजीद को इकट्ठा नहीं दे सकता था। इसके अलावा इनका एतराज एक और यह था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर, कि ये कैसा रसूल है, या कुल ताम वयमशी फिल अस्वाक, कि बाजारों में घूमते हैं, खाना खाते हैं, बीवी हैं, बच्चे हैं, बच्चों से प्यार करते हैं, ये कैसे नबी। यानी उनका था कि इंसान नहीं होना चाहिए था, कोई फरिश्ता आता वो हमारे सामने उतरता आसमान से एकदम सफेद पोशाक में, बोलता भाई ये अल्लाह ने फरमाया, हम बात मान लेते। कुरान मजीद ने उसका भी जवाब दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो तुमसे इतराज़ करते हैं कि कोई फरिश्ता आ जाता और हम उसकी बात मान लेते, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर हम फरिश्ता भेज देते तो ये बोलते कि भाई देखो तुम फरिश्ते हो, ना तुमको बीवी है ना बच्चे हैं, तुम जितना चाहो उतनी नमाज पढ़ो यार, ना तुम्हें खाना है ना पीना है कुछ नहीं, ना बिजनेस है ना धंधा है, तुम चाहो जितनी इबादत करो, तब ये कह करके उसका इतराज करते। हमने इसलिए उन्हीं में से आदमी भेजा कि ताकि इनका कोई एक्सक्यूज एक्सेप्ट नहीं हो, जो ये नबी कह रहे हैं, जो ये नबी कर रहे हैं, वो सब पॉसिबिलिटी है उसके मुमकिनात में से है करने के, उसमें कोई चीज ऐसी नहीं है जो नहीं की जा सके। इसलिए जो है वो नबी को क्या है, हमेशा उसी कौम के एक फर्द को भेजा गया। यह एक अलग बात है, आज एक पूरा तबका इस बात की कोशिश करने में लगा है कि साहब नहीं, नबी इंसान ही नहीं है, पूरी कोशिश उसकी इस बात की है कि साहब नबी को इंसान नहीं, बशर नहीं बोलना चाहिए। हालांकि कुरान मजीद ने बड़ा अच्छे अंदाज में कुरैश का यह एतराज किया कि मा लिहाज़ा रसूल या कुल उत्ताम वयमशी फिल अस्वाक, कैसा रसूल है जो खाना खाता है और बाजारों में घूमता। अल्लाह ताला को उसको जवाब में फौरन कहना चाहिए था कि ये बंदा कहां इंसान है भाई, ये तो फरिश्ता है। अल्लाह ने कुछ नहीं कहा, अल्लाह ने उसको एक्सेप्ट किया कि हाँ, बल्कि उसका जवाब दिया कि अगर हम फरिश्ता बनाकर भेज देते तो तुम ये इतराज़ शुरू कर देते, लिहाजा मैंने जो है वो। तो ये इस तरह से इनकी कठोजतियां जो है, कभी कभी कहते अच्छा देखो हम लोग इतने मुखालिफ हैं तुम्हारे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अजाब तुम क्यों नहीं ले आते जो बोलते हो कि अगर नहीं करोगे तो अल्लाह पकड़ लेगा, अल्लाह क्यों नहीं पकड़ता हम लोगों को। अच्छा आप अंदाजा करें कि ऐसे मौके पर बंदा कितना सब्र कर रहा होगा, फौरन हाथ उठाकर उसको दुआ करना चाहिए अल्लाह ताला इनको भेज ही दे अजाब। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रहमतुल्लिल आलमीन है, क्योंकि उनको अल्लाह के रसूल को एक बात अच्छी तरीके से मालूम थी कि इनकी मुखालफत की वजह में भी जो है ना लॉजिक है, ऐसा नहीं है ये है धाम। क्योंकि इसीलिए हुजूर क्या कहते थे कि अगर ये ईमान नहीं लाएंगे तो इनके आने वाली नस्ल ईमान लाएंगे, और वही हुआ। और कभी कभी अपने आप से अल्लाह से कहते थे अल्लाह हो सकता है कि मैं उस अंदाज में इनको बात ही नहीं समझा रहा हूं, तो मुझे पूरा मौका दीजिए कि मैं इनको बात समझा ले जाऊं। बहरहाल फिर अल्लाह ताला ने एक मरतबा कुरान मजीद नाजिल करके कह दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक आप इनके दरमियान में मौजूद हैं हम इनको अजाब भेजेंगे नहीं, ये आपकी बरकत है, आपकी बरकत से अजाब कभी भी इस कौम पर कंप्लीट नहीं आएगा। एक दो आदमी को कुछ न कुछ हो जाए वो डिफरेंस मैटर है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि पूरी कौम अजाब में क्या हो जाए, मुलविस हो जाए। तो इनका जो ये वादा है, कभी कभी पूछते थे आकर के अच्छा बताओ अजाब कब आएगा, वो जो क्यामत बोलते हैं ना वो कब आएगी, तो अल्लाह ताला ने साफ साफ कह दिया कि कह दो कि मैं इसको जानता ही नहीं, इसका इल्म मुझे है ही नहीं, ना अल्लाह ने मुझे बताया है और ना मुझे इसको जानने की जरूरत है। जब कभी बाद में सहाबा ने कभी पूछ लिया अल्लाह के रसूल से कि रसूल कयामत कब आएगी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाने के लिए क्या क्या मौत के लिए तैयार हो, सारी तैयारी हो चुकी है, इस तरह से उनको जवाब दिया। लेकिन कुफार को तो साफ साफ कहा कि मुझे इसका इल्म ही नहीं है, कुल इन्नमा अल-इल्मु इंदल्लाह, कह दो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका इल्म अल्लाह के पास है, मानो तो ना मानो तो। तो ये जो है वो ये दोया कि इनका चौथा स्टेप्स था जिस स्टेप्स पर ये चल रहे थे। मैं पांच मिनट बात और करूंगा इंशाल्लाह, उसके बाद अपनी बात खत्म करूंगा।
इन सब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दो कैफियत होती थी, इसको भी समझ ले बात को। एक तो कैफियत मैंने आपको बताई कि अल्लाह के रसूल मुस्तकिल सब्र कर रहे थे, और वो अल्लाह का हुक्म भी था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज में परवरदिगार आलम ने सब्र रख भी दिया था, उसकी पूरी मदद भी करता था। अच्छा, दूसरी चीज ये थी कि अंदर अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहसीते इंसान के जो इंसानी कमजोरियां होती हैं, आप कोई मेहनत करें, किसी किस्म की मेहनत करें, एक आदमी दावत की मेहनत करता है, एक आदमी जो है वो तबलीग की मेहनत करता है, एक बिजनेस में मेहनत, हर आदमी चाहता है कि उसका नतीजा हमको नजर आने लगे। ऐसा नहीं है कि कोई आदमी काम करता रहे और ये सोचे नहीं साहब नतीजा नजर आवे नहीं, हम तो लगे जाएंगे, ये बहुत बड़ा मसला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी दिमाग में ये बात आती थी कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, दावत का काम कर रहा हूं, घर घर तबलीग कर रहा हूं, इसके नतायज बरामद होना चाहिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला कभी कभी तो बहुत प्यार के अंदाज में समझाता, और कभी कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस अंदाज में बात करता, हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान क्यों हो रहे हैं, हमने ये कब कहा है कि तुमको जन्नत हम उस वक्त देंगे जब ये ईमान कबूल कर लेंगे, तो मैंने तुमसे नहीं कहा, हमने तो सिर्फ कहा है कि बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस चीज को तुम पहुंचा दो जिसको मैंने तुम पर नाजिल किया है। मैंने ये कब कहा है कि जब ये ईमान ले आएंगे तब तुम्हारी जन्नत पक्की होगी, तुम्हारी जन्नत तो पक्की है। सारे अंबिया के साथ बल्कि दीन के हर काम करने वालों के साथ ये अल्लाह के रसूल का नमूना है कि आप दीन का काम किए जाए, नतीजा बरामद हो या नहीं बरामद हो। मौलाना इसराही कहते हैं कि अगर कोई आदमी अपनी तकदीर लिखा देखकर आ जाए, जुमला कहते हैं कि अगर अपनी तकदीर में लिखा देखकर आ जाए कि मैं तबलीग का काम करूंगा और नतीजा बरामद नहीं होगा, तो भी तबलीग की जिम्मेदारी खत्म नहीं होगी। घर के उसे मालूम है कि हमको कोई नतीजा नहीं बरामद होना, तकदीर अपनी पढ़ करके आ गया, उन्होंने कहा तब भी जिम्मेदारी खत्म नहीं होती है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से परवरदिगार आलम ने बड़े अच्छे अंदाज में बात की कि आप एकदम नहीं घबराएं, आपकी जन्नत इनके ईमान लाने पर डिपेंड नहीं है, आपका काम सबका काम कोशिश करना है। कुरान मजीद ने दूसरी जगह पर सबके लिए कहा वान नसायहु सौफ युरा, कि हर आदमी कयामत में अपनी कोशिश को देखेगा, अपने नतीजों को नहीं देखेगा, क्योंकि नतीजा किसके हाथ में होता है, अल्लाह के हाथ में होता है, नतीजा वो बरामद कराता है। आप कितनी भी कोशिश करें ये ऊपर वाले के हाथ में, यहां तक कि कुराने मजीद ने यह कह दिया कि नकला तहदी मन अहबता, के मोहम्मद आसम जिसको आप चाहें हिदायत मिल जाए कोई जरूरी नहीं है, वाला किन्न अल्लाह यहदी मन यशाओ, अल्लाह जिसे चाहता हिदायत देता है, लिहाजा आप इसकी फिक्र नहीं करें। कभी कभी अल्लाह के रसूल इतनी मेहनत करते थे, इतनी कोशिश करते थे कि कुराने मजीद ने कहा लाल लगा बाखिर नफ्स का अला आसारिम इल्लम युमिनो बिहाजल हदीस या सफा, के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी जान दे बैठेंगे इस चक्कर में कि ईमान नहीं ला रहे, आप अपना काम किए जाएं। तो ये दोनों कैफियत थी, एक तरफ सब्र की बात थी, दूसरी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फितरी तौर पर उलझन भी थी। उस उलझन को परवरदिगार आलम मुख्तलिफ अंदाज में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान भी दिलाता रहता था। ये बातें आपके सामने आज अर्ज करनी थी, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो कल इसके बाद हम बात करेंगे कि अब इसके बाद जो दौर शुरू होता है वो छेड़छाड़ का दौर है, फिजिकली छेड़छाड़ का दौर शुरू होता है कि इनको ऐसा उकसाओ कि ये हमारे मुकाबले में हाथ उठा लें, ताकि हम लोगों को जवाब पैदा हो जाए इनके ऊपर जुल्म करने का। लेकिन वहां पर पॉलिसी पहले से मुरतब है कि वह कुफू अदियकुम के लोगों अपने हाथों को रोके रखो। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान अल्लाह व बिहमदी सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।